नीली सातरी लगी आ। गुड़ियार दे टायर पाए वे आ। टायर है जी 4 सिलेंडर है। 750 सोनालिका ट्रैक्टर है जी। देख सकते हो वीडियो के नवा मॉडल है। 2,95,000 रुपये रेट है। ट्रैक्टर भाई सारे संघेड़े वाले ये संघेड़े वाले के यूट्यूब चैनल अपना जी फार्मर कैंक नाट गया सबसक्राइब भाई लाजमी कर दो। 14/9/28 के टायर है ट्रैक्टर के देख सकते हो 14 के टायर है। पावर स्टीयरिंग ये ट्रैक्टर भाई जी है नहीं नॉर्मल ट्रैक्टर है जी। पावर